नमस्कार, मैं विद्यार्थी लायक आपको मेरा YouTube चैनल पे स्वागत करता हूं। अगर आप मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि जब जब मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। आज हम एक टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो शायद मीडिया में डिस्कस तो हो रहा है, हमने देखा है काफ़ी में डिस्कस हो रहा है, पर प्रिंट टेलीविजन मीडिया में उतना दिख नहीं रहा है जितना दिखना चाहिए। ब्राज़ील में जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट है उसमें करीब 17-18 दिन से भयानक तरीके से आग लगी हुई है। ये फॉरेस्ट ब्राज़ील में बहुत माने 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स के दायरे में फैला हुआ है, जहां पर करीब 3 हफ्ते से काफी आग लगे हुए हैं। और इसे ये जो ब्राजीलियन रेन फॉरेस्ट जो है इसे कहते हैं हम लोग का लंग्स ऑफ द प्लैनेट, क्योंकि ये फॉरेस्ट सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व करके ऑक्सीजन रिलीज करता है। सो एज पर जो ब्राजीलियन डेटा जो इंफॉर्मेशन में दिखने मिलता है हमें सब जगह पे, वहां पर इस साल जो फायर लगा है उस फॉरेस्ट में वो काफी ज्यादा है कंपेयर टू प्रीवियस ईयर्स। तो ये जो फॉरेस्ट है ब्राजीलियन फॉरेस्ट जो अभी काफी जल रहा है, बेसिकली जल रहा है, वहां पर काफी सारा डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्पीसीज, डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्लांट्स से माने इट्स जगह भरती है जो कि अभी खतरे में है। देखिए, ये जो फॉरेस्ट को जो जलना ये तो हो ही रहा है, ये थोड़ा थोड़ा करके होता ही है, क्योंकि बेसिकली फॉरेस्ट को डिफॉरेस्टेशन क्यों कर रहे थे वहां पर, क्योंकि लोग वहां पर खेती बाड़ी करने के लिए फॉरेस्ट को क्लीन कर रहे हैं, फिर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए क्लीन कर रहे हैं। तो इस चक्कर में डिफॉरेस्टेशन होके वो फॉरेस्ट का एग्जिस्टेंस प्रॉब्लम में आ गया। तो अभी जो स्थिति है वो काफी भयावह है। इवन प्रेसिडेंट ऑफ ब्राजील भी काफी इस पे उद्योग, इवन पूरा दुनिया, ये जो ब्राजीलियन फॉरेस्ट है, ये रेन फॉरेस्ट जो है, ये एक वर्ल्ड का कंसर्न है। जब हम प्लैनेट और पॉल्यूशंस और ये सब के क्लाइमेट चेंज के बारे में जब बातचीत कर रहे हैं डिफरेंट फोरम्स में, इंडिया भी कर रहे हैं, तो ये जो हो रहा है उस फॉरेस्ट पे, तो ये काफी भयावह है और ये पूरा दुनिया का चिंता का विषय है। ये तो रहा ब्राजीलियन फॉरेस्ट जो काफी दिनों से ये प्रॉब्लम में है, पर बात सिर्फ ब्राजीलियन फॉरेस्ट का नहीं है। ये डिफॉरेस्टेशन एक इशू बन चुका है जो कि नेचर के ऊपर एक प्रहार हो रहा है। आज नेचर ने हमें इतना कुछ दिया है, पर बदले में अगर हम नेचर को ही डिस्ट्रॉय करेंगे तो हमें ये बाढ़, ये पानी की कमी और पोल्यूशन, ये सब का सामना करना पड़ेगा। एज पर द रिपोर्ट जो दिखने में आ रहा है डिफरेंट आर्टिकल्स में, ये फॉरेस्ट जो जल रहा है अभी ब्राजील में, इसमें जो पोल्यूशन हो रहा है, उस पे जो पोल्यूशन, धुआं से जो पोल्यूशन हो रहा है वो काफी इफेक्ट कर रहा है, ना कि ब्राजील के लोगों को आसपास, इवन जो इतना बड़ा किलोमीटर जो फैला हुआ वहां पर भी इफेक्ट कर रहा है। कार्बन मोनोऑक्साइड एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब वो धुआं से निकल रहा है। और स्पीसीज और जानवर जो मर रहे हैं वो तो अलग है। पूरे दुनिया को अभी चिंता करना पड़ेगा कि सेफ प्लैनेट को बचाने के लिए हमें डिफॉरेस्टेशन का मतलब इसको लिमिट करना पड़ेगा। हाँ, समझता हूं हमको फैक्ट्री भी चाहिए, डेवलपमेंट भी चाहिए, इसलिए डिफॉरेस्टेशन के ऊपर है, पर उसके लिए एक कुछ लिमिट्स होना चाहिए। आज अगर जंगल को काट के या फिर जंगल को खत्म करके अगर
हम उसमें डेवलप करेंगे तो जानवर कहाँ रहेंगे? ऑब्वियसली जानवर तब तो हम लोग के इधर शहरों में, रोड्स में, ये सब में आ जाएंगे, जो कि हम लोग काफी देखते हैं। सो ये ब्राजीलियन फॉरेस्ट हुआ, रेन फॉरेस्ट जल रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि ये इशू सिर्फ ब्राजील का है और हम यहां पर बोलेंगे कि ओ इंडिया में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो हम उसके बारे में सोचेंगे नहीं नहीं, ये एक कंसर्न है सिर्फ ब्राजील अमेज़न फॉरेस्ट के लिए नहीं। हम ये डिफॉरेस्टेशन एक चिंता है जिसे हमें सबको सोचना चाहिए, नॉट ओनली गवर्नमेंट, इंडिविजुअल, सबको। क्योंकि हम अगर सेव लाइफ करना चाहेंगे, हम अगर प्लैनेट को बचाना चाहेंगे, तो हमें सेव नेचर करना पड़ेगा, नेचर को बहुत हमें बचाना पड़ेगा। सेव नेचर, सेव लाइफ। थैंक यू।